मुझे भरोसा है महादेव पे, जो मेरा है वो मुझे जरूर मिलेगा। तो ये गाइज मैं आपका भाई डेविल प्रजापति, भरतलाल का फोटोग्राफर। और गाइज आज मेरा ब्लॉगिंग का डे 31 है। और गाइज देख सकते हो यहाँ पे भरतलाल में क्राउड पूरा एकदम से खाली है और मैं अकेला ब्लॉग शूट कर रहा हूँ। बारिश का मौसम है, सावन का ये जो महीना है, महादेव हर हर महादेव। तू ही तो जन्नत मेरी। और ये बारिश की बूंदे और ये बारिश की फुहारे में जो कि काफी मजा ले रहा हूँ मैं अभी। आप लोग भी अगर भरतलाल विजिट कर रहे हो, सावन के महीना है, तो एकदम आनंद ले सकते हो भरतलाल में। जैसे देख सकते हो मेरे पीछे सब अभी दुकान के भीतर मतलब जाके बैठ गए हैं और मैं अकेला ब्लॉग शूट कर रहा हूँ गाइज। तो आप लोग प्यार सपोर्ट जरूर कीजिएगा, इसी तरह से आप लोग का प्यार सपोर्ट रहेगा तो मैं मतलब हमेशा ब्लॉग लेके आता रहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।